हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। अपनी टाटा अल्ट्रोज है, 46,000 चल चुकी है। अभी मैंने आपको एक आवाज़ सुनाई, वो इसमें प्रॉब्लम है, तो शायद जो बेल्ट के पास बेयरिंग रहती है उससे है बोल रहे हैं लोग। तो चलिए देखते हैं, ये लोग बनाएंगे। अभी तो मैं जा रहा हूँ घर, देन आपको अपडेट देता हूँ। अजीब टाइप का साउंड है एकदम। सो लेट्स गो। सो गाइस, देखते हैं ये आवाज़ जो आपको मैंने सुनाई, बनाएंगे ये लोग, फिर देखते हैं। एंड 4 साल से ज़्यादा हो चुका है, एंड इस साल मैंने एक्सटेंडेड वारंटी भी नहीं ली है। लेट्स सी, खर्चा ना आए। सो गाइस, कार मुझे मिल चुकी है, एंड अभी जैसे मैं एसी बंद करूं, तो आप साउंड सुन सकते हो कितना कम है, मतलब नॉर्मल है। अब वो एक्स्ट्रा जो साउंड आ रहा था बेयरिंग वाला, वो नहीं आ रहा है। सो यू कैन बाय दिस फ्रॉम बुडमो एज वेल। ऑनलाइन अगर खरीदना चाहते हैं तो 2500-2600 रुपये का पड़ेगा आपको एक ये ऑटो असेंबली टेंशनर। बट मैंने शोरूम से लगवाया था, वहाँ कुछ मैं आपको बिल दिखाऊंगा लास्ट में वीडियो के। तो 3600 अराउंड मुझे सब कुछ, लेबर चार्ज वगैरह जो भी था, सब मिला के पड़ा। सो द मेन पर्पस इज़ टू मेंटेन द प्रॉपर टेंशन ऑफ द टाइमिंग बेल्ट। प्रॉपर टेंशन मेंटेन करने के लिए यूज़ होता है ये टाइमिंग बेल्ट्स में और चेन्स में। तो अगर इसमें वियर एंड टीयर हो जाएगा तो कुछ ऐसा साउंड आएगा, एंड टाइमिंग बेल्ट में जो टेंशन मेंटेन करता है वो भी नहीं करेगा, एंड जो पावर डिलीवरीज रहती हैं जब भी आप एक्सीलेटर प्रेस करोगे तो वो आपको सही से सभी कंपोनेंट्स में डिलीवर नहीं होती है, एंड वो स्लिप करेगा। एंड देयर आर मैनी डिसएडवांटेजेस ऑफ यूजिंग दिस बैड असेंबली, ओके, वियर एंड टीयर वाली। सो इमीजिएटली आप चेंज करा लीजिए कहीं लॉन्ग ट्रिप्स के पहले ही। शॉर्ट ट्रिप में जा रहे तो इट्स ओके, बट आवाज़ भी इतनी अनोइंग रहेगी तो आप बिल्कुल कराएंगे चेंज, ऑफकोर्स ये बात है। तो ये सब अगर आप सुन रहे हैं तो तुरंत जाके आप चेंज करा लें, ज़्यादा देर वेट ना करें, ओके। तो एसी ऑन करते हैं। ये देखो, एसी ऑन किया उसके बाद भी वो साउंड नहीं आ रहा है। तो बहुत ज़्यादा अनोइंग साउंड था भाई वो, बहुत ज़्यादा, मतलब ऐसे क्या बताऊँ। सो देखो, अभी नहीं आ रहा है। एक्चुअली मेरा एक और वीडियो पेंडिंग है। मैं इसकी 4th सर्विस जो कराया था 4 साल वाली, उसका वीडियो मैं बना के रखा हूँ, लेकिन एडिट करना ही भूल गया। अभी मैं रिसेंट में देखा अपनी गैलरी में, तो वो वीडियो पड़ा हुआ था। सो गाइस, यही था। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। जैसे एक्सीलेटर ही प्रेस करूँ तो वो साउंड नहीं आ रहा है। सो इट्स फिक्स्ड। थैंक यू गाइस।